सबसे पहले वेलकम बैक टू माय गेम प्ले वीडियो। तो आज मैं खेलने जा रहा हूँ मेगा हाइड एंड सीक। तो कैटेगरी आएगी इन्फेक्शन और ये मेरे फ्रेंड्स हैं, इनके साथ इन्होंने कहा है कि मुझे फॉलो करो, तो करते हैं, देखते हैं। बहुत अच्छी जगह ये इतना आगे जा रहे हैं यार मैं तो पकड़ा जाऊंगा, कोशिश करूंगा मैं पकड़ा ना जाऊं। ये लोग छुपे हैं, अगर सीकर आए तो सारे हैं वहीं पकड़ लेंगे। और ये मेरे दोस्त हैं दोनों, ये दोनों सब्सक्राइबर कजन्स दोनों के दोनों ही हैं। सॉरी 3 हैं, एक ये डॉक्टर साहिब है और ये आयजा है और कौन है डॉक्टर साहब सिग्नल और ये वो है अभी। तो अभी मैं यहीं पे छुपूंगा और देखते हैं क्या होगा। सीगर को देखते हैं स्पेक्टेट करके। ये ये तो बहुत करीब आ रही है, मतलब नहीं ऐसा लिखा जाता है 80 फीट अवे। ये अभी हमसे दूर है। लड़का दिखा है इसके पीछे जा रही है। ओके अभी ये तो बहुत करीब आ रहे हैं यार। इसने 3 लोगों को बनाया और 2 लोगों को ऑलरेडी बना दिया। अब क्या करें, ये तो बहुत करीब आ रहे हैं। अरे वो ऐसे लिखा हुआ है वो हमारे ऊपर है। ये देखें, इसने 3 लोगों ये मैं हूँ और ये जो ऊपर दिख रहा है ना आपको, ये जो पाइप जा रही है ये सीधे ऊपर से कनेक्ट हो रही है जहाँ पे ये लोग घूम रहे हैं। अभी तो मैं यहीं पे छुपूंगा। सही है, वो पता नहीं वहाँ पे क्यों ठहर रहे हैं आराम से। थोड़ा आगे मत रहो, दूर रहो। एक बंदा तो दूर गया हमसे। अभी ये टेलीपोर्टर भी गया। 119 अभी ये हिसाब से हम लोग सेफ भी हैं, सेफ भी नहीं है। हमारे ऊपर है। हाँ, एक बंदा हमारे ऊपर है और एक बंदा नीचे है। इस जगह का पता नहीं है, पता नहीं क्या हो क्या रहा है यार ये हमारे साथ। ये वाला बंदा है जो हमारे ऊपर घूम रहा है, ये तो नीचे ही आ रहा है। जिसने जम मार दी। निकलते हैं यार बाहर, वरना ये लोग कच्चे चबा देंगे हमें। वैसे देखते हैं कहाँ निकलेंगे हम वैसे बाहर। बाकी अब स्टॉप करते हैं। इतना सा टाइम है यार गाइस, अभी बस सही बात है। चाहे वो हमें मार दे, हमारा डेयर है। जब हर राउंड में 10 सेकंड होंगे हमें बाहर निकलना है। यस सीगर तो गए मेरे ख्याल से अभी यहाँ से, तो ये तो बहुत करीब आ रहे हैं। बचे हुए 10 सेकंड होने वाले हैं। वो यहीं आ रहे हैं प्लकी के नीचे जो छुप जाते हैं डब के। और गाइस एक खुशखबरी भी सुनानी है, मुझे मिले हैं 50 रोबक्स। सो अब देखते हैं मैं कहाँ स्पेंड करूंगा कहाँ नहीं। और एक बैड न्यूज भी बतानी है, माइनक्राफ्ट की वीडियो से नहीं आएंगी क्योंकि मेरा अकाउंट जो था वो और जैसे कि डेयर के हिसाब से था कि हमें बाहर निकल जाना है। अब निकल जाते हैं और देखते हैं। ओह माय गॉड, सब जीत गए, बस थोड़े लोग इन्फेक्टेड हो गए। 15 में से 7 लोग हुए हैं। सो बेसिकली गेम का कॉन्सेप्ट क्या है, हम लोगों को 2 राउंड अभी और खेलने हैं फाइनल। अभी ये हमारा फर्स्ट राउंड था, इसके बाद सेकेंड, इसके बाद थर्ड। और अभी देखते हैं गेम मोड कौन सा आया है। स्टैंडर्ड आया यार, मजा नहीं आता इसमें कुछ खास। ये नॉर्मल है, लेकिन इसमें हम अपनी जगह शिफ्ट करेंगे। मैप देखते हैं, मैं मतलब घर कुछ अच्छा आ जाए। स्टोर आया है यार। और इस बार गाइस मैं अपना अलग अलग छुपूंगा, साथ में नहीं छुपेंगे। थर्ड राउंड में एक साथ छुपेंगे बाकी।
ये मैं कजन एक साथ छुपेंगे, लेकिन मैं थोड़ा अलग छुपूंगा। देखते हैं। शुक्र है मैं बच चुका हूँ, कोई दूसरा बंदा बना है। अब ये है सेकंड राउंड और अब यहाँ से मुझे निकलना है। निकलते हैं। ओके एक टेलीपोर्टर भी मिला गाइस। बाकी में कजन बेचारे छुप रहे हैं। नहीं अलग उनसे मैं छुप नहीं रहा। ओ मेरी हेल्प करने के लिए आ गया मेरा कजन। अभी नीचे कूद जाता हूँ। और गाइस मेरे कितनी सा टाइम बचे? 14, 13, 12, 11, 6, 5, 4, 3, 2। टाइम सब हो चुका है और अब मैं यहीं पे छुपूंगा। ओके मेरी फ्रेंड भी आ चुकी है। अब देखते हैं क्या होगा और देखते हैं सीकर अभी है कहाँ। ओके ओ ये तो मेरे ख्याल से ये इसने हमारे कजन को भी मार दिया। ये क्या हुआ यार हमारे कजन के साथ। ओके दूसरे बंदे को भी पकड़ने जा रहा है। मेरे ख्याल से नहीं पकड़ लिया यार। थोड़ा प्रो लग रहा है ये। बाकी वो अभी हमसे बहुत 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 दूर है। वो पकड़ भी नहीं पाएगा मैं कहीं से। तो थोड़ा जगह शिफ्ट करते हैं मेरे ख्याल से। यही सही है। सही है यार। अभी देखना लेना बस वो। ये क्या टाइमर बॉम्ब की आवाज आ रही है? ओके तो बहुत करीब आ रहा है मेरे ख्याल से। नहीं यार दूर है ये तो अभी। गाइस बैकग्राउंड में जो आवाजें आ रही है आपको वो मेरे और कोई नहीं कजन्स की हैं। ओके और ये क्या है? हमारे करीब है। ये तो बहुत करीब आ रहा है गाइस। अब क्या करें? वो रहा सीकर आपको दिख रहा है थोड़ा थोड़ा। दूर गया अल्लाह का शुक्र है। दूर गए अभी वो। अच्छा हो गया ये तो बहुत। फिर से करीब आ रहा है यार वो। कभी क्या कर रही है सीकर पता नहीं कैसे। नूब भी लग रही है मुझे। बहुत नूब है ये बहुत करीब है लेकिन इसको पता नहीं है हम कहाँ हैं। पैसा फेंक रहा है कोई? हाँ ऊपर से फेंक रहे हैं। ऊपर से कोई पैसे फेंक रहा है पता नहीं कौन है। ऊपर खिड़की पे लोग बैठे तो वो लोग। लेकिन अभी लेने नहीं जाऊंगा। पता चले वो सीकर ही फेंक रहा हूँ हमें अट्रैक्ट करने के लिए। यार मैं दिल चाह रहा है जगह शिफ्ट करने थोड़ी। नहीं थोड़ा उधर चलते हैं। ये थोड़ा बैकरूम से नहीं लग रहा? ये तो बहुत सही है हमारे बेटा। वही सीकर ने देख लिया मुझे यार। आहा यार मैं क्यों आया यार इसके पीछे? अब ये भाग रही है पता नहीं। एक्सपेक्टेड करके देख लेते हैं कोई नहीं हम लोग। बहुत कम टाइम पे ना बॉबी बच गया यार इतना कम टाइम पे था। ये क्या बॉम्ब लगाए हुए फटे गई मेरे ख्याल से। भाग जाओ। और ये बंदा ऐसे ही घूम रहा है इसको नहीं पकड़ रहा सीकर।
ऐसे ही खुले हम घूम रही है। क्या है ये बंदे अजीब। मैं पकड़ ली थी, अच्छी जगह छुपा था मैं। अब बस ये जो होगा अभी वो आखिरी राउंड रहेगा, फिर वीडियो एंड होगी। मजा तो आ रहा है यार गेम में। और देखते हैं और लोग कहाँ है कहाँ। 30 सेकंड बचे हैं अभी लेफ्ट हैं। देखते हैं अब होता क्या है। बाकी ये कैनन है, कैनन का यूज थोड़ा पता नहीं कैसा। इसने पकड़ा है मुझे, बहुत बुरा शख्स है ये देखो कहाँ भाग रही है। 13 बजे, चलो गेम एंड होने वाला है बहुत जल्द, मजा आएगा। 8 7 5 4 3 2 1 और ये राउंड खत्म हो गया है। कुछ लोग जीत गए, कुछ लोग डिस्कनेक्ट कर गए, कुछ लोग हार गए। अब देखते हैं, इंटरमिशन हो रहा है अभी। गेम मोड देखते हैं अभी कौन सा है। आई होप थोड़ा अच्छा है। जेल ब्रेक आ गया, ये भी अच्छा है मतलब। और अब मैच देखते हैं कौन सा आया। मुझे स्पीकर बनने में कोई शौक नहीं है तो मैं, यार ये बहुत घटिया मैप है लैब, अजीब ही है। अब देखते हैं क्या होगा। अच्छा इसमें कोई 2 स्पीकर बनेंगे यार। मैं ना हूँ अंशुल, ये तो पिछली बार भी बना था ना। हाँ पता नहीं ये कौन है यार। अब मैं प्लीज मैं ना बनूं यार। चलो मैं तो सेफ हूँ, ऐश बना है कोई। खैर इसका मतलब मैं बिल्कुल सेफ हूँ, अब मैं नहीं बनूंगा। थर्ड राउंड की अब यहीं से शुरुआत होती है। देखते हैं जीतेंगे या हारेंगे। अभी हम लोग चोर बने हुए हैं, लेकिन मैं थोड़ा अलग दिख रहा हूँ, अट्रैक्टिव थोड़ा। यहाँ से स्केप करेंगे। मेरे फ्रेंड जा रहे हैं सॉकेट के अंदर और मैं थोड़ा अलग जाऊंगा। जंप पैड से जाएंगे, जंप पैड चलिए, जंप पैड। और ये सामने भी कुछ लोग जा रहे हैं, पता नहीं कौन लोग हैं वो। या मुझे यहाँ पे कूदना था, ऐसे करके कूद ही नहीं पाया मैं। ये थोड़ा सही भी है मतलब। यार अब टाइम अब हो गया टाइम अप। देखते हैं स्पीकर कितनी दूर है, 100 फीट दूर है। और ये जेल ब्रेक है, तो अगर मैं पकड़ा भी गया तो शायद मेरे फ्रेंड मुझे छुड़वा लें या पता नहीं क्या कर लें। एक्सपेक्टेड करके देखते हैं यार। इस बार 2 बने, थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। जेल सेंटर में होगा यार। अगर जेल हमारे करीब है सही, जेल मुझसे थोड़ा जेल मेरे से करीब है मेरे ख्याल से। भाई स्पीकर मेरे से बताऊं कितने करीब है हम लोग से? 109। मेरे में 150 है। पकड़ भी लिया। लो भाई यार, अब तो मुझे इन लोगों को बचाने जाना पड़ेगा। इधर है हम। मैं शायद जा सकता हूँ। हाँ अभी वो लोग मुझसे बहुत दूर है। 116। मैं इन लोगों को बचाने जा रहा हूँ। अगर मैं पकड़ा भी गया सही है। बस मैं खोलना है इन लोगों को। खुल के नहीं रहे बस नीचे पहुंच जाओ, खुद ही खुल जाएगा यार। ये खुल क्यों नहीं रहा गेट? खुल तो नहीं रहा, दूसरी तरफ से खुलेगा शायद। खुल गया, आ जाओ। नहीं खुला, नहीं खुला, नहीं आ जाओ। खुल गया 17। भागो भागो। मैं कैनन से जा रहा हूँ, उसने मुझे देख लिया शायद। नहीं देखा उसने, नहीं देखा।
यार मैं बचाया तो इतना और नहीं बचा पाऊंगा। अभी के लिए मैं सेफ हूँ बिल्कुल। मजा आ गया। तुम आयुष को सेव करो। मैंने अपने फ्रेंड की भी जान बचा ली, खुद भी बच गया। सही है। यार अब ये लोग वहां पकड़े गए। अब मैं जाऊंगा तो 15 सेकंड या 20 सेकंड बाद जाऊंगा अभी के लिए। हाँ क्योंकि बहुत बहुत करीब है और उसने मुझे पकड़ लिया यार। मैं यही बात ही कर रहा था। अब देखते हैं क्या होगा। सीगर अभी बहुत करीब है, अभी नहीं, कोई भी नहीं आना। तुम कहाँ पे हो यार? ये क्या हो गया? तो गाइस अभी बहुत बड़ा हमारे साथ हो गया है स्कैम। मैं बातें कर रहा था इन लोगों की और पीछे से इन लोगों ने आके मुझे पकड़ लिया। बड़ी गलत बात है। हाँ आज बचाने बहुत सामने देखो, बहुत करीब है। थोड़ा दूर जाएंगे ना तो आने दो। अभी 8 सेकंड 80 आ गए आगे। अभी नहीं आना, अभी नहीं आना। सिगरेट पकड़ लेगा तुम्हें। मैं क्या कर सकती हूँ? आ गई जल्दी आओ फिर हमें छुड़ाने में। सीधा यहाँ से कैनन से भागेंगे हम लोग। चलो कैनन से भागो, कैनन से भागो। कैनन हमारे दोस्त ने हमारी मदद कर दी, बहुत अच्छा किया यार, मजा आ गया। जल्दी भागो कैनन से, बहुत करीब है वो। भागो, यस कर दिया। ये बोलो तो कैनन से आएंगे, भागो। मैं तो नीचे कूद रहा हूँ, वो लोग कैनन से आते ही होंगे अभी। जल्दी कूदो इससे पहले आ जाए। एक और कैनन है, अब मैं वहां पे जा रहा हूँ कूदने। बहुत करीब आ रहे हैं यार वो लोग। मेरे थोड़ा दूर है लेकिन आ रहे हैं मुझे पकड़ने के लिए। बस प्लीज बच जाओ, मैं प्लीज बच जाओ यार। थ्री लोग बचे जिनमें से मैं हूँ और मेरे कजन से। बचाओ या मुझे अपने दोस्तों को बचाना पड़ेगा, चाहे मैं मर जाऊं या ना मरूं। सीगर जा रहा है। मैं चलो यस कर दिया है फाइनली, बचा लिया है मैंने। खैर मैं खुद मर गया हूँ, क्या कर सकते हैं। हम भी मर गए। 3 लोग बच चुके हैं मेरी वजह से, क्योंकि मैंने उनको छुड़ा लिया था फाइनली। अपने सारे फ्रेंड्स को सैक्रिफाइस। क्या आखिरी राउंड खेलें? आखिरी राउंड तो गाइस क्या एक और राउंड चलो खेल ही लेते हैं बस। फाइनल है ये बस। इस बार मैं पकड़ा नहीं चाहूंगा, और अगर मैं सीकर बना तो चलो अच्छा होगा, क्योंकि थोड़ा अलग थोड़ा वो है। प्लीज बेडरूम आ जाए यार, बेडरूम मेरा फेवरेट है यार। एरोप्लेन आ गया, एयरप्लेन सही भी है, जगह होती है एयरप्लेन का, मुझे सही पता है। अब देखते हैं सीकर बनता कौन है। यार मैं ना बनूं, नहीं बनाऊं। अरे यार तो आएगा थोड़ा, देखते हैं कौन बनेगा। ओके मेरे कजन भी आए, दवाई में जाएंगे हम दोनों। यस चलो भाई यार, ये हो क्या गया यार? वो डायमंड मिल रहे हैं यार, सही है। और ये क्या टॉन्ट? ये पैसे जाया करने की नहीं है, ये नॉर्मल है। अभी 30 सेकंड लेफ्ट है, क्या हुआ? गाइस इसका अच्छा बता रहे हैं, कमेंट में बताएगा इसका या मेरा, देखते हैं। गाइस आपको कौन सी वीडियो चाहिए आप मुझे बताएगा कमेंट में। माइनक्राफ्ट की चाहिए, रोब्लॉक्स की?
गाइस अगर आप लोग को रोब्लॉक्स चाहिए तो लाइक करें और अगर माइनक्राफ्ट चाहिए तो सब्सक्राइब करें। बिल्कुल ऐसे ही करें। तो अभी टाइम 3, 2, 1 गो। चलो अब तब आई मचाएंगे। चलो पहले तो मैं टेलीपोर्टर के पास जाऊंगा क्योंकि मैक्सिमम बंदे टेलीपोर्टर पे ही ज्यादा होते हैं। कोई है तो नहीं ना इधर? हाँ इधर नहीं है कोई भी। टेलीपोर्टर ये आ गया टेलीपोर्टर। यहाँ पे तो ये नहीं है यार, मैं सोच के आया था यहाँ पे रहेगा। चलो स्लाइड कर लिया है यार। सिर्फ 2 ही आइडल्स हैं, इतने कम है। गाइस तो सिर्फ 2 हमारे कजन्स हैं। 2 ही हैं। अब तो फिर मजा आएगा। देखते हैं कौन कौन है। यार अब चलो मजा आएगा। कोई तो कूदा है, कोई तो कूदा है, लगा है मुझे। यस जीत गए, पकड़ लिया। तो गाइस आज के लिए काफी है। मिलते हैं आपसे दूसरे गेम प्ले वीडियो में। ओके बाय गाइस।